चिन्योट की इस कदीम मस्जिद को लोग दूर दूर से देखने यहाँ आते हैं। जैसा कि हम आपको पहले बता चुके हैं कि मस्जिद की तामीर मुग़ल बादशाह के वज़ीर नवाब सादुल्ला खान ने 365 कबल 1646 में शुरू करवाई और 9 बरस के बाद 1655 में इसकी तामीर मुकम्मल हुई। शाही मस्जिद के मकाम पर पहले कुतब था, जहाँ नवाब सादुल्ला खान इल्म हासिल करने आते थे। जब वो वज़ीर बने तो इन्होंने कुतब की जगह शाही मस्जिद तामीर करने का हुक्म दिया। ये मस्जिद सतह ज़मीन से 15 फीट की बुलंदी पर तामीर की गई। शाही मस्जिद लाहौर की बादशाही मस्जिद से पहले तामीर की गई और ये शाही मस्जिद इंडिया की जामिया मस्जिद की अक्कासी करती है। चिन्योटी कारीगरों का ये शाहकार मस्जिद 16वीं और 17वीं सदी के आर्किटेक्चर की अक्कासी करती है। शाही मस्जिद अपने हुस्न और बनाने वाले की महारत का मुंह बोलता सबूत है। शाही मस्जिद चिन्योट में 1500 से ज़ायद नमाजी बैक वक्त यानी एक वक्त में नमाज अदा कर सकते हैं। वज़ू के लिए मस्जिद के सेन में ही 18 फीट का तालाब बनाया गया है, जिसमें फुआरा भी था। मस्जिद के एरिया में एक कुआं था, जहां से एक ख़ास मेकनिज़म के तहत पानी तालाब में आता था। इसकी निकासी का भी माकूल इंतज़ाम बनाया गया था। 2004 में कुआं ख़त्म होते ही फुआरा भी ख़त्म हो गया, तालाब सूख गया। अब तालाब के साथ वज़ू करने का इंतज़ाम किया गया है। मस्जिद के चारों कोनों पर 4 मीनार बनाए गए हैं। इन मीनारों के ऊपर वाले हिस्से पर चिन्योट का मशहूर पत्थर संगे अबरी का इस्तेमाल किया गया है। बड़े बुजुर्गों का कहना है कि चारों मीनारों के बालाई हिस्से हिलाने से हिलते थे, लेकिन 1971 में जब मस्जिद के साथ इन मीनारों की ताज़ीन राइश की गई तो ये मीनार हिलना बंद हो गए। मस्जिद की छत पर 3 गुंबद बनाए गए हैं। इन पर भी संगे अबरी का इस्तेमाल किया गया है, जो कि सर्द रातों में चमकता है। शाही मस्जिद के अंदरूनी हिस्सों में पत्थरों के बनाए सतून की 4 कतारें हैं। हर कतार में 8 सतून हैं। इनका फन तामीर और आर्किटेक्चर अपनी मिसाल आप है। मस्जिद की छत पर खूबसूरत मीनाकारी और नक्शो नगारी की गई है। दरों दीवारों पर नक्काशी में मध्यम रंगों का इस्तेमाल किया गया है। मस्जिद के गिरदोनवा के इलाके में मस्जिद की मलकीती 150 दुकानें मौजूद हैं। मस्जिद के शुमाल और जनूब में हुजरे तामीर किए गए हैं। मस्जिद के जनूब की जानिब 5 और शुमाल की जानिब 4 हुजरे और एक सीढ़ी भी है। मस्जिद के 2 दरवाजे हैं, एक शुमाल की तरफ है और दूसरा मशरिक की तरफ है। शुमाल की जानिब वाला दरवाज़ा 2004 से बंद है। मस्जिद में नमाज अदा करने वाले नमाजी गिला करते हैं कि मस्जिद के गल्ले और दुकानों से हासिल होने वाली आमदनी महकमा औकाफ ले जाता है, लेकिन मस्जिद की ताज़ीन और राइश का काम नहीं कराया जाता, जिससे मस्जिद कई मकामात से टूट फूट का शिकार है। लोगों का कहना है कि 2013 में मस्जिद की ताज़ीन और राइश की गई और 2013 में ही छोटी टाइल का फर्श बनाया गया था। इसके बाद आज तक मस्जिद की ताज़ीन और राइश तो दूर की बात, इस पर किसी ने 1 रुपया भी नहीं लगाया।
जी तो नाजरीन, आज हमने आपको 365 कबल बनाई जाने वाली शाही मस्जिद चिन्नौर का मुकम्मल तफसीली और मुतालियाती दौरा करवाया। मुझे उम्मीद है कि नाजरीन को शाही मस्जिद चिन्नौर की ये वीडियो पसंद आई होगी। जी तो नाजरीन, मिलते हैं नेक्स्ट हिस्टोरिकल प्लेस वीडियो में।